सी में आप सबको सलाम मेरे भाइयों मेरी बहनों, खुदा आप सबको बरकत दे। आज जो हम गीत कर रहे हैं ये ईस्टर का गीत है, तो खुदा आप सबको बरकत दे, रोजे रखे, दुआएं करें खुदा से। खुदा हम सब जो मसीह बहन भाई हैं सबकी तंगी तकलीफें जो है दूर करें। तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ बेल को भी दबाइएगा, ताकि हम जो भी नई वीडियो करें, गीत करें या राग करें, सरगम पलटा करें, वो आप सबके पास पहुंचे। तो राग ये भैरवी है, दिल में बसा लिया है तुझको, रूह में समा लिया है तुझको, दिल में बसा लिया है तुझको, रूह में समा लिया है तुझको, तेरी तारीफ जो है इसका ऐसे है, मेरे लिए तू मरा, सूली पे था तू चढ़ा, मेरे लिए तू मरा, सूली पे था तू चढ़ा, मेरे लिए तू मरा, सूली पे था तू चढ़ा, मेरे लिए तू मरा,
میرے بھائیوں میری بہنوں خدا آپ سب کو برکت دے. ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجئے گا. خداوند آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, اپنی پناہ میں رکھے. تو میری جتنے بھی میرے بھائی ہیں, میری بہنیں ہیں, سب کے لیے میری دعا ہے, اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا. خداوند مجھے بھی اسی طرح اپنی پناہ میں رکھے, اور آپ سب کو بھی. آمین.